फ्रेंड, सर्दियों का मौसम चल रहा है। ऐसे में हेल्थ से रिलेटेड जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वह होता है सर्दी जुकाम होना, खांसी होना और आवाज़ दबना। तो इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से जल्द ठीक कर सकते हैं, मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी टिप्स देने वाली हूं जिन्हें आप फॉलो करते हैं तो इससे आपका सर्दी जुकाम खांसी बहुत ही जल्दी ठीक होगा। सबसे पहली चीज़ जो होती है वह होता है, आप क्या करें, हल्दी वाला दूध पिएं। इससे सर्दी जुकाम में आपको जल्दी राहत मिलती है। पानी आप गर्म करिए और इसमें चुटकी भर हल्दी डालकर इसे गुनगुना ही पीजिए, तो इससे आपको सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। यदि आपको सर्दी के साथ खांसी हो गई है तो आप इसके लिए अदरक का रस जो है वह हल्का सा पी सकते हैं। इससे जल्दी से जल्द सर्दी के साथ जो खांसी की प्रॉब्लम होती है वह ठीक होती है। इसके अलावा अदरक का एक टुकड़ा मुंह में रखकर आप इसे चूस सकते हैं, तो इससे भी सर्दी और खांसी ठीक होती है। अदरक का रस और पान का रस बराबर मात्रा में आपको लेना है। इसे हल्का गर्म करना है और आप इसमें स्वाद के अनुसार थोड़ा सा शहद मिलाकर पिएं, तो सर्दी के साथ जो खांसी आती है उसमें आपको जल्द राहत मिलती है। इस उपाय से आपको सूखी खांसी में भी आराम मिलता है। कई बार खांसी इतनी ज़्यादा आती है कि आपको गले में दर्द हो जाता है, आपकी आंतों में दर्द होने लगता है। तो इस तरह की जो सूखी खांसी होती है इसमें आप अदरक जो होता है इसे आप हल्का गर्म करिए, भून लीजिए और हल्दी का जो पाउडर होता है उसमें आप डाल दीजिए। हल्दी जो है वह अदरक में चिपक जाएगी और आप इसे खाइए, तो इससे आपको तुरंत ही सूखी खांसी में लाभ मिलेगा। अनार जो होता है इसका प्रयोग भी आप कर सकते हैं। अनार जो है आप इसे हल्का गर्म करके खाइए। वैसे तो जो अनार होता है इसे ठंडा ही खाया जाता है, लेकिन सर्दी खांसी की समस्या में आप जो अनार का रस है इसे निकालकर हल्का सा गर्म करके पी सकते हैं, या फिर अनार के दाने इसे भी आप गर्म करके पी सकते हैं। तो इससे भी आपको सर्दी जुकाम में जल्दी राहत मिलती है। सर्दियों के मौसम में आप हमेशा कोशिश करें कि गर्म पानी पिएं। जितना आप गुनगुना पानी पिएंगे उतना ही ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा और आपको सर्दी खांसी होने वाली होगी तो वह आपको नहीं होगी, और यदि हो गई है तो वह जल्दी ठीक हो जाएगी। यदि आपको आवाज़ दबने की प्रॉब्लम हो गई है, कफ जमा हो गया है गले में और आपकी आवाज़ भी खुलकर नहीं आ रही है, तो आप मुलैठी का सेवन करिए। मुलैठी का एक टुकड़ा आप मुंह में रखिए और इसे चूस लीजिए, तो इससे आवाज़ खुल जाती है, जो आपके गले में कफ जमा होता है वह भी दूर हो जाता है। तो ये कुछ घरेलू टिप्स आप अपना सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी आपकी सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी तरह की और इन्फॉर्मेशन के लिए आप नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल के आइकन को भी दबाइए, ताकि जब भी मेरे चैनल पर नया वीडियो आए तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे।